कि बाजा बजत रहो कमरा में वीडियो बना रही हूँ। यूट्यूब में लाइव करूंगा सर ये सेशन। भाई योगा गुरु खराटे गायक। मेरा जितना गाँव का नाम या संस्कृति लड़का को सफेद रंग के लड़का को सफेद पूरा बात अगर पहुँची तो कहाँ दिल प्रवृत्ति बता बोलक मन करी वो लोग तक झूठा है बिट्टी झूठा है झूठा रहो का वो एकदम गौवा भर देखला है इस गाँव में जाना तो लड़का बहुत करिया है ना तो उठवा जा ऐसे ऐसे उठवा दबावत रहा है कि उठवा तनी लाल ज्यादा आधा नीचवा की तरफ लाल है ऊपर करिया बहुत करिया है ये जितनी देर रोक सकते हैं आपको हम देर रोक पाएंगे। हम तैयार थोड़ा करेगा अभ्यास करेंगे 2 महीने में आपको एकदम खूब अभ्यास छोड़ा। सर ये करते हुए आपको टाइम कितना हो गया? ये अभ्यास करते हुए आपको समय कितना हो गया? 2 साल से कर रहे जाए तो हम अपने अपने साथ हो जाएंगे जब हम 2 साल। आपका शुभ नाम? मेरा नाम DP सिंह है। अब उनके धन्यवाद।